दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे फाइटर प्लेन के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे आप दुनिया का सबसे खतरनाक प्लेन भी बोलेंगे तो भी गलत नहीं होगा। लॉकहीड मार्टिन F-35 लाइटनिंग सेकंड अमेरिका। यह 5वीं पीढ़ी का स्टील लड़ाकू विमान है जो अपने एडवांस सेंसर तकनीक, नेटवर्किंग क्षमता और मल्टी रोल परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। यह हवा से हवा और हवा से ज़मीन दोनों तरह के मिशनों में सक्षम है। F-35 में F-135 इंजन लगा है जो 40,000 पाउंड का थ्रस्ट पैदा करता है, जिससे यह विमान 1931 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है। Thank you all for watching.